हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब लोग। तो ये देखिए मेरी एलर्जी कितनी हो रही है। मेरे को ना बहुत एलर्जी हो रही है, पता नहीं क्या हो गया मेरे। तो चलिए इसका ट्रीटमेंट भी करेंगे बाद में। लेकिन जिस ट्रीटमेंट के लिए एक घरेलू दवाई है, पुरानी से पुरानी खांसी भी वो ठीक कर देती है, वो मैं आज आपके सामने शेयर करूंगी। क्योंकि मैंने कहीं से पढ़ा था और देखा पढ़ा था उसके बारे में। तो मैंने उसको बनाया और वाकई में उससे मतलब फ़र्क पड़ा। अब फ़र्क पड़ा तो इसलिए ये चीज़ मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कि वो कौन सी दवाई है, घरेलू दवाई, जिसे आप खाएं और पुरानी से पुरानी खांसी को भगाएं। जिससे ये दवाई बनने वाली है वो है ये केले के सूखे पत्ते। ये केले का पेड़ है, मेरे गमले में लगा रखा है, इसकी मैं पूजा करती हूँ। तो इन जो केले के सूखे पत्ते हैं, इनसे बनने वाली वो दवाई जो आपकी पुरानी से पुरानी खांसी को भी ठीक कर जाएगी। तो पहले मैं इनको तोड़ लेती हूँ और इनको वॉश कर लेंगे, क्योंकि धूल मिट्टी तो लगी रहती है। वॉश करने के बाद फिर मैं आपको बताती हूँ क्या करना है। तो ये जो सूखे पत्ते को है मैं तोड़ लेती हूँ यहाँ पे गमले में से, और फिर बनाएंगे इसकी हम दवाई। तो चलिए, एक हाथ से पत्ते भी तोड़े जा रहे हैं, मैं इसको पहले बंद कर लेती हूँ। तो ये सूखे केले के पत्ते हैं, तो इसमें धूल मिट्टी लगी रहती है। तो दवाई बनानी है तो बिल्कुल साफ़ सुथरा होती है। तो पहले मैं इनको अच्छे से वॉश कर लेती हूँ और ऊपर इनको सुखा के आ जाते हैं। जब ये अच्छे से सूख जाएंगे फिर आगे का प्रोसीजर बताते हैं। तो यहाँ पे कर दी मैंने, पत्तों को अच्छे से वॉश कर दिया और छत में आ गई मैं इनको सुखाने के लिए। पहले इनको सूखने दीजिए, फिर जब ये थोड़ा सूख जाए तो उसको हल्की सी चुन्नी से ढक दीजिए, नहीं तो ये उड़ जाएंगे, फिर ना सारी मेहनत हो जाएगी बेकार। तो चलिए, जब तक ये सूखते हैं तब तक हम लेते हैं ब्रेक। तो यहाँ पे मैं सुखा के ले आई केले के जो पत्ते मैंने ऊपर डाले थे वॉश करके, तो वो सूख गए और मैं उनको नीचे ले आई और मैं उनको इस तरीके से डंडे से हटा दी। तो आप यकीन मानिए, ये मैं तीसरी या चौथी बार बना रही हूँ। हर बार मतलब जैसे ही खांसी, गले में खराश ऐसा होता है तो मैं ये ज़रूर बनाती हूँ। बहुत अच्छी दवाई है, 100% इससे रिज़ल्ट मिलता है। और खांसी में अगर बच्चों को सिरप वगैरह दे रहे हो तो क्या होता है, स्कूल में नींद आती है बच्चे, और मतलब कुछ ना कुछ तो साइड इफ़ेक्ट होता ही है दवाइयों से। तो लेकिन ये घरेलू दवाई है। अब इसमें शहद मिलाना है। तो सबसे पहले तो ये जो पत्ते हैं इसको हम मिक्सी में अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे, इनका पाउडर फॉर्म में बना लेंगे हम, और उसको फिर शहद में मिक्स करेंगे। अभी मैं आपको बताऊंगी कैसे। तो अच्छा, केले के पत्तों में ऐसा क्या है जो हम इसे मतलब एज ए मेडिसिन के रूप में ले रहे हैं। तो केले में तो खैर है ही, बहुत प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं, अच्छे तत्व पाए जाते हैं। लेकिन इसकी जो पत्तों में भी रहते हैं, इसमें पॉलीफिनॉल पाया जाता है, एंटीऑक्सीडेंट होता है, ये एंटीबैक्टीरियल होते हैं। तो जैसे साउथ के लोगों में आपने देखा होगा, अधिकतर केले के पत्तों में खाना खाते हैं। तो जब खाना गरम खाना केले के पत्तों में परोसा जाता है तो वो जो खाना होता है, गरम खाना जो होता है, उसके पोषक तत्वों को खींच लेता है और उसके पोषक तत्व हमारे शरीर में जाते हैं। तो यही है कि जैसे केले के जैसे सूखे ये पत्ते होते हैं, ये भी बहुत अच्छा काम करते हैं। खांसी हो है, आपको गले में खराश हो रही है, बुखार है, तो बहुत अच्छा मेडिसिन है। आप इसको ज़रूर बनाइए। पहले तो फ़र्क पड़ेगा ही पड़ेगा 100%। अगर नहीं भी पड़ा तो कोई साइड इफ़ेक्ट तो है ही नहीं इसका। लेकिन अगर आपको कोई क्रॉनिक बीमारी है, फिर भी एक बार डॉक्टर से कंसल्ट करके तभी ये लीजिए। तो मैं तो भाई बनाती हूँ, मुझे तो पूरा क्या 100% फ़र्क पड़ता है। तो मैंने कहा क्यों ना आपके साथ भी ये शेयर करूँ। मैं ये डालूँगी बेटा वीडियो में, जो तू पीछे से कर रहा है ना, मेरे को डिस्टर्ब कर रहा है। मैं किचन से इन सब पत्तों को ग्राइंड करके ले आती हूँ। यहाँ पे तो मैं ड्राइंग रूम में बैठी हूँ, पॉसिबल नहीं है यहाँ पे लाना। और कौन आया, तो चलिए आप भी बनाइए। और अगर आपको फ़र्क पड़ेगा तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए, क्योंकि कमेंट देखिए सभी लोग कमेंट पढ़ते हैं। अगर आपको फ़र्क पड़ेगा, आपके कमेंट लोग पढ़ेंगे तो वो भी बनाएंगे तो उनको भी फ़र्क पड़ेगा। तो एक ना तरीके से हम एक दूसरे की हेल्प करते हैं। मैंने मिक्सी में भर लिया सारा, और ये वैभव कर रहा है मेरी मदद। 150 रुपया लेगा। क्या करेगा? 150 रुपये लेगा। तो तेरे लिए तो बना रही हूँ मैं ये। हाँ, बंद कर। अभी और कर उसको। ऐसे बॉस भी यहाँ पे मेरी मदद कर रहा है। खोलो। हाँ। जब मैं
मैं कहती हूँ तो मान जाएगा। तो ये ऐसे इसको ना निकालना है और ये थोड़ा ना मोटा मोटा हो रहा है तो इसके आटे वाली छन्नी में डाल देंगे। अभी और भी पीसना है इसको। लाओ पत्ते लेके आओ उसमें और डालने की। हल्के हल्के डालो ना पत्ते। नहीं हल्के हल्के नहीं डाल दो तो सूख जाएगा इसका। डालो डालो और पत्ते डालो जल्दी जल्दी। ये क्या खांसी हो रही है? अब तेरे लिए ही बना रही हूँ मैं खांसी के लिए। जल्दी डालो। वेरी गुड। देखा मेरा वासु मेरे साथ कितना काम कराता है। तो एक लाइक शेयर और सब्सक्राइब मेरे वासु के लिए इस छोटे से च्युइंगम खाने के लिए। तो ये जो हमने मिक्सी में पीसा तो ये आटा छानने वाली छन्नी से इसको हम छान लेंगे तो ये ऐसे निकल के आ जाएगा बारीक। तो उसको मैं पूरा छान लेती हूँ फिर शहद में मिक्स करते हैं इसको। यहाँ पे हमारा तैयार है ये केले के सूखे पत्तों से जो हमने पाउडर तैयार किया ये वो है। मैंने इसे छान लिया। अब ये है शहद। तो अब हम इसमें मिक्स करते हैं। कैसे दिखाऊं? ये पाउडर फॉर्म में बना लिया मैंने और ये शहद है। मैं इसको सबको मिक्स कर लेती हूँ इसमें। पहले मैं थोड़ा ही मिक्स करती हूँ क्योंकि मेरे पास अभी शहद थोड़ा पड़ा है ना। फिर जब मैं मंगवाऊँगी और शहद तो आप अच्छा इसे मिक्स करने से पहले एक तो ये ध्यान रखिए आप हाथ अच्छे से साफ़ कर लीजिए। जो भी आप यूज़ कर रहे हैं जो भी बर्तन यूज़ कर रहे हैं उसमें पानी बिल्कुल लगा नहीं होना चाहिए। मतलब बिल्कुल अच्छे से सूखा हुआ अच्छा सा साफ़ बर्तन होना चाहिए। और उसके बाद आप किसी भी वैसे तो बर्तन में भी रहने कोई बात नहीं, अच्छे से ढक्कन एयर टाइट वाला होना चाहिए। अगर नहीं भी होगा तो जैसे जैम की बॉटल होती है या छोटी ऐसी शीशी होती है, जैसे इसकी भी शीशी अब खाली हो जाएगी तो मैं इसी में भर के रख दूँगी इसको। ये मैंने ले लिया। अब इसमें शहद कितना मिलाना है आप अंदाजे से ऐसे मिलाइए कि मतलब लिक्विड फॉर्म में हो जाए कि आप आसानी से पी पाए। मतलब सॉरी पी नहीं खा पाए मैं बोल क्या रही हूँ। तो इसमें शहद मैं मिक्स कर लेती हूँ। अच्छा इसका अंदाज़ा तो क्या है मतलब देख लीजिए। आपको इस लिक्विड फॉर्म में ऐसे करना है कि ये मतलब आसानी से हम पी पाए, इतना शहद मिलाना है इसमें। शहद कोई सा भी ले सकते हैं, घर का होगा तो भाई और भी बेस्ट है। और घर का शहद मिलेगा कहाँ से अब हमें। तो ये हो गया हमारा पेस्ट तैयार। इस तरीके से कर लीजिए। थोड़ा और शहद डालना चाहते तो शहद तो डाल ही दीजिए। शहद तो खैर होता ही अच्छा है। बेटा बीच में करो ना। तो मैं इसमें थोड़ा सा और शहद डालती हूँ ताकि मीठा लगेगा तो बच्चे आसानी से और भी खा लेंगे। तो लीजिए हो गई हमारी दवाई तैयार। ये हो गया तैयार। तो आपको मतलब ऐसा कोई अंदाज़ा नहीं है, मतलब आपको इस तरीके से शहद मिलाना है कि बस ये इस तरीके के फॉर्म में आ जाए और इसको हम आराम से पी लें। तो सुबह शाम थोड़ा थोड़ा इतना इतना मतलब आधा आधा चम्मच इतना इतना आप ले लीजिए। और अगर 10 साल से नीचे के बच्चे हैं तो इससे भी थोड़ा सा है ना। और अगर 1 आध साल के हैं तो उसे उंगली से ही उनको चटा दीजिए। तो जी रेडी है हमारी दवाई। तो आप भी बनाइए इसको, ज़रूर बनाइएगा इसको और अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर कीजिएगा कि फ़र्क पड़ा नहीं पड़ा, है ना। तो ये इसको भी शीरो को भी अभी भौंकना है। भाई मैं इतनी बार उठ चुकी हूँ, कभी कोई आ जा रहा है, कभी बच्चे डिस्टर्ब कर रहे हैं। मतलब इस वीडियो को बनाने के लिए मुझे कितना टाइम हो गया। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिए। तो चलिए अब हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में अपनी। तब तक के लिए बाय बाय। और इसको बनाइएगा ज़रूर, खाइए, खिलाइए और सबको बताइए। बाय बाय।